अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, आई होप यू ऑल आर फाइन। आज हम भिंडी बनाने जा रहे हैं जिसको प्याज भिंडी भी बोलते हैं, और उम्मीद है कि आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी और इस रेसिपी के साथ को आप ज़रूर ट्राई करेंगे घर में। तो आइए चलते हैं बनाने। ओके जी, लेट्स चेक द इंग्रेडिएंट्स फर्स्ट। हमारे पास सबसे पहले भिंडी है जो मैंने कट करके रख दी है। उसके बाद मैं इतनी प्याज लूँगी जिनको मैंने छील लिया है, और साथ साथ मुझे जो स्पाइसेस डालने हैं उनमें से ज़्यादा कुछ नहीं, जिसमें ये कुटी मिर्च डालूँगी है, नमक, और उसके साथ मेरे पास टोमेटोज प्यूरी है वो डालूँगी मैं, एंड ऑयल। ओके जी, लेट्स कट द प्याज फर्स्ट। लेट्स स्टार्ट। इसमें मैंने हस्बे ज़रूरत जो है ऑयल ऐड कर दिया है पैन में। नाउ आई एम गोइंग टू ऐड द अनियंस इन इट। जो हमने कटिंग कर ली अनियन वो हमने ऐड कर दी। आपने क्या करना होता है कि जब भी आप भिंडी बनाएं तो पहले प्याज का पानी अच्छे से आपने ड्राई करना होता है। ओके, फिर उसके साथ जो है प्याज के पानी के साथ आपने उसके बाद जो है हमने जो टमाटो प्यूरी है हमारी उसका भी पानी बिल्कुल एब्जॉर्ब कर लेना होता है। फिर उसके बाद हमें भिंडी ऐड करनी होती है। तो इसी से ही हमारी भिंडी अच्छी और सही बनती है। अदरवाइज़ हमारी भिंडी में भिंडी अच्छी नहीं बनेगी। और ज़्यादातर भिंडी जो है जैसे हम सब्ज़ी बनाते हैं तभी अच्छी बनती है, वैसे ऐसे बनाओ तो इतना टेस्ट नहीं आता। आई एम मेंशनिंग हियर वन थिंग कि आपने प्याज को हमेशा भिंडी में बिल्कुल छोटा छोटा, ये देखिए इस तरह से आपने लंबा लंबा काटना है। नज़र आ रही है आपको इस तरह से, बिकॉज हमें ये थोड़ी थोड़ी साबित रखनी होती है। बिल्कुल इसको भून के ख़त्म नहीं करना होता, क्योंकि हमारी ये असल में कहलाती प्याज भिंडी कहलाती है। तो इसमें जो प्याज का टेस्ट आता है वो भी बहुत अच्छा आता है। तो हमें बिल्कुल इसको ब्राउनिश और प्याज को बस हमें थोड़ा हल्का सा इसको बनाना है ताकि इसका बस पानी ड्राई हो जाए। बाकी हम इसको प्याज को कभी भी उसमें भिंडी में हमें चॉप नहीं करना होता। इसको बिल्कुल भी प्याज को हमें पकाना नहीं होता, ज़्यादा नहीं पकाना होता। जब तक हमारी प्याज गल जाती है तब तक हम कोई और काम कर लेते हैं, और तब तक आप भी अपना काम कर लो। ओके जी, नाउ हमारी प्याज गल चुकी है, एंड आई एम गोइंग टू eat red puree, tomato puree in it. Okay, now mix it up well. Do you want to go to Baba's? Okay, wait. अब
और प्याज को हमें बस इतना ही गलाना है, साबित रखना है। तो अब हम इसमें डालेंगे अपनी भिंडी। डन, ये हो गए हमारे भिंडी। मैं हमेशा जो है स्पाइसी जो है मैं कभी भी प्याज और टमाटर नहीं करती। ये मेरी ट्रिक ही समझ लें, या फिर ये मेरा एक कहते हैं ना कि टोटका ही समझ लें कि ये कभी भी मैं नहीं ऐड करती। अब मैंने जब भिंडी डाली तो नाउ आई एम गोइंग टू ऐड द स्पाइसेस में मेरे पास सिर्फ 2 चीज़ें थी, वो है कुटी हुई मिर्च। मैं 2 स्पून ऐड करूँगी इसमें, बस उससे ज़्यादा मैं कुछ भी नहीं ऐड करूँगी। बस मैंने ग्रीन चिलीज में काट के भिंडी के साथ ही डाल दी है। नाउ सॉल्ट 1 स्पून। अच्छे तरीके से थोड़ी देर इसमें जो है एक ट्रिक है मेरे पास, आपको मैं बताना चाहूँगी कि जब भी हम भिंडी पकाएं तो हम कहते हैं कि ये जो अभी जो ग्रीन है ना, अभी ये फ्रेश है, जब थोड़ी पक जाएगी तो ये ब्लैक कलर की हो जाती है, अजीब से कलर की हो जाती है। तो वो आपकी तब तक नहीं होगी जब आप टमाटो का पानी जो है बिल्कुल ड्राई रखेंगे, तब तक आपकी कभी भी ब्लैक नहीं होगी। और उसके अलावा एक और ट्रिक मुझे बताई थी किसी ज़माने में किसी ने, कि आपने क्या करना है, भिंडी के ऊपर जब आप दम पे लगाते हो ना, तो थोड़े से चीनी के जो है ना 2-3 दाने इसके ऊपर आप डाल देंगे, तो फिर उससे जो है ना भिंडी कभी भी आपकी कलर चेंज नहीं करेगी, इसका यही सेम कलर रहेगा। तो अभी वो ट्रिक मैं यूज़ करूँगी, आपको दिखाती हूँ। इसको मैं थोड़ा सा और इसका फ्राई कर लूँ, इसका जो इसके अंदर होगा पानी वगैरह तो वो बिल्कुल ड्राई हो जाएगा। जब हम इसको वॉश करते हैं तो उसका पानी भी इसमें रह जाता है। तो अब मैंने बिल्कुल इसको जायका है ना वो ख़त्म कर देता है। तो आपने कम ही पकाना है इसको, ज़्यादा नहीं पकाना। आई एम गोइंग टू इसका जो कैप है वो मुझसे गिर के टूट चुका है, तो इसलिए मैं इसको एडजस्ट करने के लिए कोई और कैप लगाती हूँ। और मुझे इसी पैन में पकाना अच्छा लगता है, और सारे पैन बड़े हैं या फिर और ज़्यादा छोटे हो जाते हैं तो मिक्सअप करने में मुझे परेशानी होती है। ओके, तो चलें फिर जब ये कुक हो जाएगी तो मैं आपको दिखाती हूँ। ओके जी, नाउ लेट्स चेक द भिंडी। ये देखिए मेरा, लुक एट दिस, ये पक चुकी है बिल्कुल, ये गल भी चुकी है। लेकिन आप इसका कलर देखिए, कलर बिल्कुल भी इसका देखिए चेंज नहीं हुआ। ये पक चुकी है। अगर आप इसको और फ्राई करना चाहते हैं करें। चम्मच बिल्कुल भी वो वाला वुड वाला मत यूज़ कीजिएगा, उससे भिंडी टूट जाएगी, क्योंकि वो थोड़ा थिक होता है। सजा आपने बिल्कुल पतला चम्मच यूज़ करना है, जैसे मैंने चम्मच चेंज कर दिया। पहले मैंने वो यूज़ किया, बट आफ्टर दैट आई विल नॉट यूज़।